हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू उर्दू हिंदी ट्यूटोरियल्स। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कैसे आप लोग अपने मोबाइल में, अपने कंप्यूटर में, एंड्रॉयड मोबाइल में, छोटा मोबाइल है जैसा कि C1 और इस तरह के X202 वगैरह, हर किसी मोबाइल में जिस पर इंटरनेट यूज़ होता है उसमें, और कंप्यूटर में भी और एंड्रॉयड मोबाइल में भी, आप कैसे अपने नाम की रिंगटोन नेट से ऑनलाइन डाउनलोड कर लेते हैं। इसके लिए किसी सॉफ्टवेयर की ज़रूरत नहीं है। बहुत से तरीक़ों से सॉफ्टवेयर के वगैरह से भी डाउनलोड अपनी नेम की रिंगटोन बना सकते हैं। तो वो उसके साथ आपका कंप्यूटर स्लो हो जाएगा और वो यूज़ भी सिर्फ कंप्यूटर में होगा। तो हम ये रिंगटोन ऑनलाइन नेट से बनाएंगे। तो सबसे पहले तो आपने अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप बराए मेहरबानी हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। इस चैनल में हम आप लोगों को एडोब फोटोशॉप, इंटरनेट के मतलब, यूट्यूब के मतलब और कंप्यूटर के बेसिक्स के मतलब और बहुत सी चीज़ें बताते हैं जिन चीज़ों से आप लोग वाकिफ़ नहीं होते। तो आइए हम अपना काम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपने यहाँ सर्च बार में लिखना है अपना नेम। जैसे कि मैं लिखता होता हूँ अब्दुल रहमान, और आगे मैं लिख दूँगा FDMR, जैसे कि ये आपको नीचे दिखाई दे रहा है। ये देखें, अब्दुल रहमान FDMR। FDMR का मतलब है फ्री डाउनलोड मोबाइल रिंगटोन। तो ये देखिए मैंने लिखा है अब्दुल रहमान FDMR। तो ये देखिए मेरे सामने एक लिंक शो हो रहा है, मिस्टर अब्दुल रहमान प्लीज़ पिक अप द कॉल सेइंग MP3 नेम्स रिंगटोन। तो FDMR आगे लिखा फ्री डाउनलोड मोबाइल रिंगटोन, और ये नीचे लिखा हुआ है मिस्टर अब्दुल रहमान प्लीज़ पिक अप द कॉल नेम रिंगटोन FDMR। यहाँ से जो आपको पसंद आए आप उस पर क्लिक करके कर सकते हैं। यहाँ पर आप कोई भी नाम लिख सकते हैं, जैसा कि मैं यहाँ पर अली लिख देता हूँ तो अली के नेम की आ जाएगी। तो ये देखिए लिखा हुआ है हेलो मिस्टर अली प्लीज़ पिक अप द फ़ोन। हेलो मिस्टर अली प्लीज़ पिक अप द फ़ोन नेम रिंगटोन FDMR। तो ये लिखा हुआ है अली भाई पिक अप द फ़ोन FDMR। तो यहाँ पर इस पर मैं क्लिक करूँगा। इस पर क्लिक करने के साथ करते जाएंगे तो ये देखें ये FDMR का एक पेज शो हो गया है हमें। तो यहाँ पर ये देखें काफ़ी सारे वैसे भी नेम आ रहे हैं, रिक्वेस्टेड नेम रिंगटोन है, और ये सब देख लें आप। तो ये देखें ऊपर लिखा हुआ है हेलो मिस्टर अली प्लीज़ पिक अप द फ़ोन नेम रिंगटोन FDMR। तो हम इसे डाउनलोड करना चाहते हैं तो ये देखें डाउनलोड का ऑप्शन भी आया हुआ है। यहाँ जस्ट आपने जब क्लिक करना है तो उसी टाइम ये देखिए हमारे पास ये 292.83 KB का है। हमारे पास एक खुल गया है डाउनलोड मैनेजर में, तो इसे हम डाउनलोड करेंगे। तो ये देखिए उसी टाइम हो गया है, क्योंकि छोटा सा होता है। तो ये तकरीबन है 17 सेकंड का है। ये आगे लिखा भी हुआ है www फ्री डाउनलोड मोबाइल रिंगटोन लिखा हुआ है। ये देखिए फ्री डाउनलोड मोबाइल रिंगटोन। तो दोस्तों थैंक्स फॉर वाचिंग। हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए हमारी वीडियो को, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। थैंक्स फॉर